देख सकते हैं गाइस कैसे है इधर का बर्फ़, और बहुत ज़्यादा बर्फ़ है। बड़ा मज़ा आ रहा है देख के, और काफ़ी मज़ा लग रहा है, और ठंड है बिल्कुल। और नीचे से देखिए रास्ता भी गया, उधर एक इंसान भी खड़ा है वहाँ पे। वो लोग शायद पैदल जाने वाला है, क्या है इस तरह है कुछ। और काफ़ी मज़ा आ रहा है देख के, और बड़ा मज़ा आ रहा है इधर ठंड में। ये बर्फ़ ही बर्फ़ है पूरा। और बहुत अच्छा लग रहा है क्योंकि पूरा वाइट वाइट बिल्कुल दिख रहा है पहाड़ पे। बहुत अच्छा लग रहा है इधर। और सामने से देख सकते हैं रास्ता है गया, अब इसी के ऊपर हम लोग चलेंगे, जाके चढ़ेंगे। वो सामने से दिख रहा है वो। काफ़ी मज़ा आ रहा है देख के।